ये होंडा WRV है। इसका एक प्रॉब्लम है कि ये गाड़ी चलते चलते पीछे से चिक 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 आवाज़ कर रही है। तो अभी इसका प्रॉब्लम ही देखो, ये हैंड ब्रेक है ना, इसको पूरा खींच लो तो फिर जब नीचे लो ये देखो, ये इसके ऊपर फंस जा रहा, जिसकी वजह से हैंड ब्रेक पूरा नीचे जा ही नहीं रहा। तो ये दिक्कत इसमें, ये दिक्कत कर रहा। ये देखो, इसको अंदर डाल के फिर करो हैंड ब्रेक एकदम फ्री, पूरा आ गया, फिर जाम।